तो कल हमारे घर आए शर्मा अंकल। कहने लगे कि कल हमने अपने घर में पार्टी ऑर्गेनाइज करी है, तो सब लोगों को वहाँ जरूर आना है और कोई बहाना नहीं चलेगा, सबको आना तो पड़ेगा ही। तो अब शर्मा अंकल ने इतना फोर्स करा था तो जाना तो पड़ा ही। तो अगले दिन जैसे ही हम तैयार होके गए शर्मा अंकल की पार्टी में, तो अंकल जी से मैंने पूछा, अंकल जी अब तो पार्टी में सब आ ही गए, अब आप बता तो दो कि ये पार्टी किस खुशी में ऑर्गेनाइज करी है। तो उतने में ही शर्मा अंकल कहते हैं, ठीक है अब मैं इस राज पे से पर्दा उठाई देता हूँ। तो अंकल जी गए स्टेज की तरफ और कहने लगे, तुम सब लोग मेरे पोते चीकू को तो जानते ही हो। तो उतने में ही मैंने बोला, अंकल जी हम सब जानते हैं, पर आप बात को ज्यादा मत घुमाओ, आगे बढ़ो। तो अंकल जी कहते हैं, इस बार चीकू जो है फर्स्ट आया है, पूरे 100 में से 90 नंबर लेकर आया है। तो मैं तो हैरान थी। तो अंकल जी ने कहा कि जाओ चीकू दीदी को भी रिपोर्ट कार्ड दिखाओ। अब खाना खाने के बाद मेरे हाथ तो गीले थे, तो मैंने जैसे ही उसके रिपोर्ट कार्ड को हाथ लगाया तो 9 के